हे गाइस, टुक टुक टीवी यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी इनेबल कर दीजिए। इससे योगा की जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं डालूंगा सबसे पहले आपको मिल पाएगी और आप इन वीडियो का मजा ले पाएंगे। तो गाइस, मैं आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग टॉय कलेक्शन जो कि है हमारा 3 डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रेन सेट टॉय कलेक्शन। तो इसमें चीप से चीप भी है और महंगे से महंगे भी हैं। तो जल्दी से करते हैं इनकी अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग और फिर आखिर में दिखाऊंगा आपको इन तीनों की ड्रग रेस करा के। तो वन बाय वन स्टार्ट करते हैं अपनी अनबॉक्सिंग। पहले हम स्टार्ट करेंगे अपनी मेट्रो ट्रेन से, तो जो कि है ये वाली। चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, फिर करेंगे इसकी टेस्टिंग। तो गाइस, ये बन गया हमारा एक और ट्रैक। ये थोड़ा सा बड़ा ट्रैक है, ठीक है गाइस। तो आपने ट्रैक देख लिया, अब इसको साइड में रखते हैं। अब बात करते हैं अपने दूसरे टॉय की, जो कि हमारा छोटा वाला ट्रेन सेट। और ये है प्ले ट्रेन सेट और इसमें काफ़ी अच्छे इंजन है। इसकी जो कीमत है वो है 350 रुपीज़। ये मिल जाएगा आपको अमेजोन पे। तो डिस्क्रिप्शन में बाय लिंक में दे दूंगा, आप वहाँ से इसे परचेज कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, फिर करेंगे इसकी टेस्टिंग और देखते हैं कि कैसा ये टॉय है। तो इसे ओपन करेंगे यहाँ से ओपन करेंगे और फिर इसको स्लाइड करेंगे। जल्दी से करते हैं सेटअप, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि ट्रेन चलती है तो कितनी प्यारी लगती है। गाइस, अब बात करते हैं अपने तीसरे टॉय की, जो कि सबसे बड़ा वाला ट्रेन सेट। और ये है स्मोक ट्रेन सेट, ठीक है। इसमें से धुआं भी निकलता है जैसा यहाँ पे दिया गया है, ठीक है गाइस। चलिए अब इसको जल्दी से इसका ट्रैक रेडी करते हैं। उसके बाद फिर सारे ट्रेन को एक साथ हम चलाएंगे और फिर देखेंगे मज़ा कितना आता है इसमें। इसे करते हैं ओपन। तो गाइस, ये है पूरा सेटअप, बहुत कूल दिख रहा है। तो बोलते हैं ट्रेन को साइड में, पहले ट्रैक रेडी करते हैं।
ये जो ट्रैक बनेगा ये बनेगा राउंड ट्रैक।